अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में आपको कुछ ऐसे कैल्शियम बताऊंगा जो कि अगर आप बजीज, लव बर्ड्स, कॉकटेल या किसी भी बर्ड्स को देंगे तो आपके बर्ड्स बहुत अच्छी ब्रीडिंग करेंगे। इसलिए वीडियो को पूरा ज़रूर सुनिएगा। शुरू करते हैं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो। तो दोस्तों, कोई भी बर्ड है, अगर आप चाहते हैं कि वो अच्छी ब्रीडिंग करे और उसको कैल्शियम से बेनिफिट मिले तो आपने अपने बर्ड्स को विटामिन D3 का इस्तेमाल लाजमी करवाना है, क्योंकि जब कैल्शियम आपके बर्ड्स की हड्डियों में जाएगा तो आपके बर्ड्स ज़्यादा अंडे देंगे। इसके लिए नंबर 1 पर जो सनलाइट है वो आपके बर्ड्स के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आपके बर्ड्स को 1 या 2 घंटे सनलाइट लगती है तो आपके पास शानदार ब्रीडिंग आएगी। वरना जो कैल्शियम आगे आपको बताऊंगा, अगर आप अपने बर्ड्स को यूज़ करवाएंगे तो आपके बर्ड्स बहुत अच्छी ब्रीडिंग करेंगे। साथ ही साथ वीडियो के एंड को मिस मत करिएगा, क्योंकि मैं आपको आखिर में एक ऐसी मेडिसिन बताऊंगा जो कि आपने अपने बर्ड्स को देनी है, तो आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। तो दोस्तों, बात कर लेते हैं पहले कैल्शियम सोर्स की, जो कि आपको बिल्कुल फ्री मिल सकता है। तो मैं बात कर रहा हूँ अंडे के छिलकों की। आपने अंडे के छिलके ले लेने हैं और उसको अच्छी तरह पीस लेना है और अपने बर्ड्स को हफ्ते में 2 बार सॉफ्ट फूड के ऊपर डालकर देना है। अंडे के छिलकों में काफ़ी क्वांटिटी में कैल्शियम पाया जाता है, जो कि आपके बर्ड्स के लिए बहुत मुफीद है। आप ये तमाम बर्ड्स को यूज़ करवा सकते हैं, तो इंशाल्लाह आपके बर्ड्स को बहुत फ़ायदा होगा। इसके बाद जो हमारा दूसरा कैल्शियम सोर्स है वो है मटर। मटर के अंदर काफ़ी क्वांटिटी में कैल्शियम पाया जाता है और आपके बर्ड्स इसको काफ़ी शौक से खाएंगे और अपने बच्चों को जब फीड कराएंगे तो आपके बर्ड्स के बच्चे भी हेल्थी रहेंगे। तो हफ्ते में 1 बार मटर का इस्तेमाल भी अपने बर्ड्स के लिए लाजमी करें। इसके साथ साथ जो मुख्तलिफ सब्जियां होती हैं वो भी अपने बर्ड्स को लाजमी दें, तो इससे भी आपके बर्ड्स को बेनिफिट मिलेगा। इसके बाद बात कर लेते हैं तीसरे कैल्शियम सोर्स की, जो कि आपको बिल्कुल फ्री मिलेगा। तो मैं बात कर रहा हूँ समुद्री सिपियाँ। आपने समुद्री सिपियाँ ले लेनी है और अच्छे से पीस कर सॉफ्ट फूड के ऊपर डालकर अपने बर्ड्स को देना है, तो आपके बर्ड्स की फीमेल में कैल्शियम की मिकदार बढ़ेगी और वो ज़्यादा से ज़्यादा अंडे देगी और हर अंडे में से बच्चा निकलेगा। इसके बाद बात कर लेते हैं चौथे कैल्शियम सोर्स की, जो कि अगर आप यूज़ करवाते हैं तो आपको कुछ और यूज़ नहीं करवाना पड़ेगा। तो मैं बात कर रहा हूँ कटल फिश बोन के बारे में, यानी कि समुद्री जाग। ये कैल्शियम से भरी होती है और इसमें विटामिन D3 भी पाया जाता है। अगर आप ये अपने बर्ड्स को देंगे तो आपके बर्ड्स को किसी मेडिसिन की ज़रूरत नहीं होगी। हफ्ते में 1 बार अपने बर्ड्स को दे सकते हैं या आपने इसको केज में लटका देना है, तो आपके बर्ड्स इसको काफ़ी शौक से खाएंगे और बहुत अच्छी ब्रीडिंग करेंगे। इसके बाद बात कर लेते हैं 5वें कैल्शियम सोर्स की, जो कि है उबले हुए चावल। ये आपके बर्ड्स के लिए बहुत बेस्ट रहेंगे। इसमें भी काफ़ी क्वांटिटी में कैल्शियम पाया जाता है और ये आपने हफ्ते में 1 बार अपने बर्ड्स को ज़रूर देना है। ये आपके बर्ड्स के बच्चों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है, क्योंकि इसको आपके बर्ड्स के बच्चे अच्छे से हज़म कर लेते हैं और हेल्थी रहते हैं। अब बात कर लेते हैं मेडिसिन के बारे में, क्योंकि इससे भी आपके बर्ड्स को कैल्शियम मिलेगा। तो मैं बात कर रहा हूँ कैल्शियम पी सिरप की। ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से आसानी से मिल जाएगा। ये अपने बर्ड्स को महीने में 2 बार यूज़ करवाएं, इंशाल्लाह आपके बर्ड्स भी बहुत अच्छी ब्रीडिंग करने लग जाएंगे। तो दोस्तों, ये थी आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो। अगर आप इन सब कैल्शियम का इस्तेमाल करेंगे तो आपके बर्ड्स बहुत अच्छी ब्रीडिंग करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।